आज मैं बाज़ार से बच्चों के लिए एक चूज़ा लेकर आया जिसे देखकर बच्चे बहुत ही ज़्यादा खुश हो गए। फिर हमने चूज़े को खाना खिलाया और बच्चों ने चूज़े के साथ खूब खेला। फिर ये तो देखकर मेरी चीख ही निकल गई कि नूर चूज़े का गला दबा रही थी। फिर मैंने नूर के हाथ से चूज़े को लिया और बच्चों को समझाया कि बच्चों चूज़े को ज़्यादा नहीं पकड़ना, इससे चूज़ा बीमार होकर मर जाएगा। फिर हमने चूज़े के लिए एक घर बनाया जिसमें चूज़ा खुश खुश रहने लगा। दोस्तों, हमने चूज़े का नाम रखा है चुन्नू। आप लोगों को ये नाम कैसा लगा?